संसार युद्ध क्षेत्र है, युद्ध करके ही अपना मार्ग साफ करो। जुबान की भाषा सही रखनी चाहिए, नहीं तो शरीर का व्याकरण खराब हो सकता है। असफलता हमें कुछ सिखाए अथवा ना सिखाए, पर अपनों की पहचान जरूर करा देती है। जो धनवान है उसी को आज के युग में विद्वान और सम्मानित व्यक्ति माना जाता है। घटिया लोगों की सबसे बड़ी पहचान ये है कि उन्हें आप जितनी ज्यादा इज्जत दोगे वो आपको उतनी ज्यादा तकलीफ देंगे। अपनी टांगों का इस्तेमाल आगे बढ़ने के लिए करो, दूसरों के मामले में अड़ाने के लिए नहीं। भरोसा उसी पर करना जो साथ निभाने के लायक हो, वरना कुछ पल का साथ तो जनाजा उठाने वाले भी दे देते हैं। जिनके लिए आप हमेशा उपलब्ध रहोगे वो तुम्हारा मूल्य कभी नहीं समझेंगे। जरूरत तोड़ देती है इंसान के घमंड को, अगर ना होती मजबूरी तो हर बंदा खुदा होता। रोए बगैर तो प्याज भी नहीं कटता, फिर ये तो जिंदगी है जनाब। मुस्कान कायम रखे। जितना ज्यादा लोगों का विरोध आप झेलते हो उतना ही आपका भविष्य उज्जवल होता जाता है। जीवन में इतना संघर्ष अवश्य कर लेना चाहिए कि अपने बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए दूसरों का उदाहरण ना देना पड़े। याद रखना, मक्खन लगाने वाले के हाथ में हमेशा चाकू होता है। कोई तुम्हारे लिए दरवाजा बंद करे तो उसे एहसास दिला दो कि कुंडी दोनों तरफ होती है। जो तुम कल्पना कर सकते हो वो तुम कर भी सकते हो। शब्दों का भी तापमान होता है, ये सुकून भी देते हैं और जला भी देते हैं। किसी के लिए भी खुली किताब मत बनो, टाइम पास का दौर है, पढ़कर फेंक दिए जाओगे। लोग अफसोस से कहते हैं कि कोई किसी का नहीं, लेकिन कोई ये नहीं सोचता कि हम किसके हुए। भूल जाते हैं अक्सर वो लोग हमें जिनके लिए हम पूरी दुनिया को भूल जाते हैं। गुस्से में कभी गलत मत बोलो, मूड तो ठीक हो ही जाता है पर बोली हुई बातें वापस नहीं आती। हक की बात बोलने के लिए कलेजा चाहिए, तलवे चाटने के लिए एक जेबी काफी है। जब नोटों का रंग बदला तो कई लोगों की जान निकल गई। जरा सोचो, जब औलाद रंग बदलती है तो माँ बाप पे क्या बीतती होगी। जिसका भी साथ दो खुलेआम दो, विरोधी कहलाओगे लेकिन गद्दार नहीं। जिंदगी का भी एक अपना रंग है, दुख वाली रात नींद नहीं आती और खुशी वाली रात सोया नहीं जाता। किसी की मुस्कुराहट बनना सीखो, दर्द की वजह तो हर कोई बन सकता है। एक दिन तुम वक्त से नहीं खुद से शिकायत करोगे कि खूबसूरत जिंदगी सामने थी और तुम दुनियादारी में उलझे हुए थे। खुद पर बीते तो सच लगता है, दूसरे पर बीते तो ड्रामा लगता है।